मदनपुर गांव में डुग्गू चिड़िया अपने छोटे से बेटे चीकू के साथ रहा करती थी और वो बहुत गरीब थी और इस चिड़िया के पति की काफ़ी पहले मृत्यु हो चुकी थी और वो भगवान श्री कृष्ण की बहुत बड़ी भक्त थी और कृष्ण भगवान की पूजा भी करती थी। और गांव से कुछ दूर एक अच्छे स्कूल में डुग्गू चिड़िया अपने बेटे चीकू चिड़िया का एडमिशन करवाती है और चीकू चिड़िया गांव के कई चिड़ियों के साथ स्कूल जाता था और स्कूल का रास्ता जंगल की ओर पड़ता था। पर एक दिन गांव के बच्चों ने चीकू चिड़िया के साथ स्कूल जाने से मना कर दिया और कहा कि हम गरीब चिड़िया के साथ स्कूल बिल्कुल भी नहीं जाएंगे। और गांव के लोग भी डुग्गू चिड़िया के साथ अच्छा व्यवहार नहीं करते थे क्योंकि डुग्गू चिड़िया गरीब थी, कहीं डुग्गू चिड़िया उनसे कुछ मांग ना ले। इसी वजह से सब डुग्गू चिड़िया से दूर रहते थे और जो गांव के बाकी चिड़िया चीकू के साथ स्कूल जाते थे सब ने चीकू के साथ जाने से मना कर दिया, जिसके चलते चीकू स्कूल जाने से डरने लगा था और अब वो स्कूल जाने से मना भी कर देता था। फिर चिड़िया ने समझदारी से काम लिया और चीकू चिड़िया को समझाया, बेटा तुम स्कूल जाओ, जब तुम स्कूल जाओगे तो जंगल में जब भी तुम्हें डर लगे तब तुम गोपाल भैया कहकर आवाज़ लगाना, गोपाल भैया आ जाएंगे। तो चीकू चिड़िया स्कूल जाने के लिए तैयार हो गया और जब वो जंगल की ओर पहुंचा तो चीकू चिड़िया गोपाल भैया कहकर आवाज़ लगाने लगा। तब गोपाल चिड़िया आया और चीकू चिड़िया के साथ खेलने के बाद उसे स्कूल तक पहुंचा दिया। फिर ऐसे ही कुछ दिन गुजर गए और इसी तरह से रोज गोपाल चीकू चिड़िया से मिलने आते थे और चीकू चिड़िया को स्कूल तक छोड़ दिया करते थे। और एक दिन जब जन्माष्टमी का त्योहार आया तो स्कूल में टीचर ने कहा कि सभी बच्चों को घर से दूध और दही मक्खन लाना है और बेटा चीकू तुम जन्माष्टमी के उपलक्ष्य में तुम्हें भी घर से दूध दही कुछ तो लेकर आना है, क्योंकि इस बार स्कूल में जन्माष्टमी अच्छे से मनाया जाएगा, क्योंकि तुम हमेशा खाने में तो आगे रहते हो पर अपने घर से कुछ सामान नहीं लेकर आते हो। और इसी बात का मजाक उड़ाने लगते हैं बाकी स्कूल के चिड़िया बच्चे। फिर जब चीकू चिड़िया जंगल में गोपाल भैया आवाज़ लगाता है तब वहाँ पर गोपाल भैया प्रकट होते हैं। तब चीकू कहता है, कल मुझे स्कूल में दही लेकर जाना है और मेरे घर में ना तो गाय है और ना ही पैसे। तो गोपाल उसे एक छोटा सा दही हांडी दे देता है जिसमें दही भरा होता है और वो स्कूल लेकर जाता है। तो सभी चिड़िया बड़े बड़े बर्तनों में दूध दही मक्खन लेकर आए थे और जब टीचर सभी के दूध दही मक्खन एक बड़े से बर्तन में रख रही थी और जब चीकू चिड़िया बोलता है, मेरा भी दही ले लीजिए, तो टीचर उसे फटकार देता है और कहता है, तो छोटा सा दही हांडी लाया है, बर्तन में तब से इतना चिल्ला रहा है। फिर चीकू चिड़िया रोने लगता है। जब टीचर चीकू चिड़िया से उसका दही हांडी लेता है और बड़े बर्तन में डालना शुरू करता है तो दही उसमें से ख़त्म ही नहीं होता। दही का हांडी भरता जाता है लेकिन वो थक भी जाता है, पर इसके बावजूद भी चीकू चिड़िया का दही हांडी में से दही ख़त्म ही नहीं हो पाता। फिर वो पूछता है, ये हांडी तुझे किसने दिया? तब चीकू चिड़िया बताता है कि मेरे गोपाल भैया ने दिया है, मुझे उसके पास लेकर चलो। शेर चीकू चिड़िया टीचर को उसके गोपाल चिड़िया के पास लेकर जाता है तो चीकू चिड़िया आवाज़ लगाता है, गोपाल भैया। तब ऊपर से आवाज़ आती है, मैं सिर्फ प्रेम करने वाले लोगों से मिलता हूँ और उनसे बात करता हूँ, जिसके मन में छल कपट हो उनसे मैं नहीं मिलता हूँ। और गोपाल से ऐसी बातें सुनकर मास्टर मुंह लटका कर वहाँ से चला जाता है। और फिर जब चीकू चिड़िया घर जाता है तब वह देखता है कि उसका घर बहुत सुंदर बन गया है और उसके घर के बाहर गाय हैं, हर सुख सुविधा है। तो अब वह काफ़ी खुश हो जाता है और पूछता है डुग्गू चिड़िया से, माँ ये कैसे हुआ? फिर डुग्गू चिड़िया कहती है, ये सब तेरे गोपाल भैया ने किया है और उन्होंने ही हमारे साथ इतना बड़ा चमत्कार किया है। फिर दोनों माँ बेटे हंसी खुशी जन्माष्टमी का त्योहार मनाते हैं।